नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नेहा। हमारे चैनल प्राचीन आयुर्वेद में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपके लिए जुकाम को ठीक करने के लिए आसान घरेलू नुस्खे लाए हैं। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सारे घरेलू नुस्खे इस प्राचीन आयुर्वेदिक किताब से निकाले गए हैं। पहला तरीका, जब जुकाम लग गया हो तो एक साबुत नींबू धोकर उसे 1 गिलास पानी में उबाल लें। फिर नींबू उबलने पर उसे निकाल कर काट लें और इसी गर्म पानी को 1 गिलास में भरकर वही नींबू निचोड़ लें। इसमें 1 चम्मच अदरक का रस, 2 चम्मच शहद मिलाएं। आपका जुकाम ठीक हो जाएगा। दूसरा तरीका, 2 चम्मच दाना मेथी को 1 गिलास पानी में उबालें। उबालने के बाद आधा पानी बचे रहने पर इसमें आधा नींबू निचोड़कर गरम ही गरम पिएं। उसके बाद उबली हुई मेथी को भी खाएं। ऐसा करने पर ज्वर, सर्दी, फ्लू, साइनोसाइटिस में भी लाभ होगा। यह तरीका आप हर दिन में 2 बार अपनाएं। आप देखेंगे कि तीसरे दिन आपका जुकाम पूरी तरीके से ठीक हो चुका है। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह वीडियो और पिछली 3 वीडियो में हमने नींबू पर आधारित घरेलू नुस्खों को बताया है। इन सभी घरेलू नुस्खे में नींबू का मुख्य प्रयोग है। हम आने वाली वीडियो आपके लिए आसान एवं असरदार इलाज निकाल कर लाते रहेंगे और यह सारे इलाज इस प्राचीन आयुर्वेदिक किताब पर आधारित होंगे। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।